ये 7,995। ओके, कुछ डिस्काउंट नहीं मिलेगा इसमें? थोड़ा करके दिया है। अच्छा, और ये कितने का भैया? आपको एडिट कर तो दिया ये वाला 6,195। ओके, आराम से आराम से। ये 5,000। ओके, ठीक है ठीक है। ये 19 लीटर 18 लीटर 24 लीटर। अच्छा, ये 20 लीटर। वो माइक्रो ओवन है वो तो अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है। कुछ ऑनलाइन में कुछ डिफरेंट रहता है क्या इसमें? जैसे अपना ऑनलाइन जो सेल रहती है कुछ डिस्काउंट पे? ऑनलाइन का माल पता नहीं। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है। कोई प्रेस्टीज में नहीं है क्या अपने पास? प्रेस्टीज में नहीं और इस दो ब्रांड है वंडरशिप तो मोफिल वो भी अच्छा ये अच्छा है मोफिल। हाँ, हमें शॉप के लिए चाहिए, शॉप पे जैसे यूज़ हो जाए ना। ये ओपन नहीं है क्या भैया ये वाला? ये वाला हाँ ओपन करके बता रहे हैं हाँ, एक बार दिखा देते तो सही हो जाए, मतलब ये पता लग जाता कि 18 लीटर का। हाँ 18 लीटर, क्योंकि एक साथ कितना रख सकते हैं वही देखना था बस। ओपन मत कि प्रॉब्लम तो नहीं है ना ओपन? अच्छा हाँ, ये लिख रखा है यहाँ पे प्राइस 6,900। पेमेंट का कैसे, पेटीएम पे रहेगी पेमेंट या कैश? अरे ये तो सही है, बहुत बड़ा ही होता है ना। और वारंटी क्या रहेगी भैया इसकी? वारंटी 2 ईयर रहेगी। वारंटी कितने रहेगी? 2 ईयर चलो ना अगर 2 ईयर हो गया। 2 ईयर्स। 2 ईयर इसका। सही है यार ये। ये एक विदाउट ग्लास में नहीं है क्या? वो से उस पे भी ग्लास ही है ना भैया, उस वाले पे भी? ग्लास पूरा ग्लास है। इससे थोड़ा बड़ा है क्या है डिफरेंस? हाँ वो वाला बड़ा है मतलब 20। उसका कितना था? 9,000 था ना प्राइस? 7,000 7,000। 7,995। ठीक है ठीक है। मतलब वो इससे साइज में हल्का सा बड़ा है मतलब? बहुत बड़ा है। हाँ ठीक है। सही है ना?